मान गए राजा साहब, राज गया मगर रिवायतें अब भी कायम है। आपकी ये शानो शौकत देखकर लगता है कि जमाना अब भी नहीं बदला। जमाना हम बदलने भी नहीं देंगे केदारनाथ। हमारी पुश्तों से चली आई आन बान और शान को हम इतनी आसानी से टूटने नहीं देंगे। खैर, मनोरमा को हमने बड़े नाजों से पाला है। वो अपने गुजरे हुए माँ बाप बिल्कुल भूल ही गई है। उसके माँ बाप अब हम ही हैं। हमारी एक ही तो भतीजी है। यूं समझ लीजिए कि हम अपने दिल का टुकड़ा आपके घर में दे रहे हैं। रमा और रुपेश की कुंडली तो मिल ही जाएगी। खैर, रमा अपनी पढ़ाई खत्म करके हिंदुस्तान आ जाए तो हम एक तरह से ये रिश्ता पक्का ही समझे। पक्का? अरे पक्का क्या समझो, मोहरी लग गई। नमस्ते। आओ लाला आओ। आए लगे राजा साहब। भाई इनसे मिली ये हमारे धूम सरकार धूम। जब तक ये हमारे दर्शन नहीं कर लेते इनके गले से खाना नहीं उतरता। राजकुंवर जी, हमारी बिटिया बड़ी सरल, बड़ी भोली, बिल्कुल गाय है गाय। मुंह में जबान तक नहीं है, बिल्कुल गूंगी है गूंगी। लाला माफ करना सरकार, जुबान की स्लिप हो गई। अच्छा तो राजा साहब, हमें इजाजत दीजिए। शाम भी ढल चुकी है और हमें बहुत दूर भी जाना है। अच्छा केदारनाथ, इन्हें गाड़ी तक छोड़ा। आइए। नमस्ते। छोटे राजा। दुर्गा। हाँ छोटे राजा, आपने बुलाया नहीं इसलिए मुझे आना पड़ा। मैं और तुम्हें बुलाऊं? भूल गए? कहा तो यही था ना। मैंने कहा और तुमने यकीन कर लिया। तो फिर भगवान के आगे वो फेरे, क्या वो दिखावा था, छल था? दुर्गा, जितनी तरह की लड़कियां होती है ना, उतने ही तरह के जाल बिछाने पड़ते हैं। कोई पैसों से खुश हो जाती है, कोई तोहफा से, पर तुम उन सब से अलग थे। इसीलिए तुम्हारे साथ शादी का ढोंग करना पड़ा। देखो दुर्गा, रात गई बात गई। वो रात नहीं गई छोटे राजा, वो रात मेरी कोख में तुम्हारा वंश बनकर पल रही है। मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। मेरा बच्चा? क्या सबूत है तेरे पास? भगवान जानता है कि ये इस पत्थर के भगवान की बात कर रही है तू, उसकी जिसे खुद मंदिर छोड़कर दर्शन देने के लिए रोज हमारी चौखट पर आना पड़ता है। मेरा विश्वास करो, मेरे पेट में तुम्हारा ही बच्चा है। बच्चा मेरा है ये मैं कैसे यकीन कर लूं? कौन जाने मुझसे पहले उस हरामजादे के माथे पर और कितने पापों की मोहर लग चुकी है। रणबीर! क्या बात है? राजा साहब, ये औरत कहीं से अपना मुंह काला करके आई है और अपना कलंक छोटे राजा बाबू पर थोपना चाहती है। चिल्लाती है, कहती है कि लाला तुम अंदर जाओ। बड़े राजा, बड़े राजा, ये कलंक नहीं है, आप ही के खानदान का खून है। जो बेगुनाह अभी तक पैदा भी नहीं हुआ, उसे इतनी बड़ी सजा मत दीजिए। आप इंसाफ कीजिए बड़े राजा, आप इंसाफ कीजिए। तुम्हें इंसाफ मिलेगा, जरूर मिलेगा। तूने कहा था ना ये मेरे भाई का पाप है, ले अब ये भी धुल गया। जालिमों, बहुत सताया है,
बहुत जुल्म किया है मुझ पर। तुम शायद ये भूल गए, जब गरीब की छाती फटती है, जिसमें से दर्द निकलता है, तो उसकी आग ऊपर वाले तक पहुंचती है और वो कहर बनकर तुम्हारी खोखली शान को चूर चूर कर देता है। मेरी एक एक बद्दुआ ऊपर वाले की लाठी बनकर तुम पर बरसेगी। जिस तरह यह भागन आज तुम्हारे आगे गिड़गिड़ा रही है अपनी इज्जत के लिए, एक दिन तुम भी किसी गरीब के आगे गिड़गिड़ाओगे अपनी जिंदगी के लिए, मगर तुम्हें भीख नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी। तुमने मेरे खून से अपना फर्ज धोया है रणवीर सिंह, मैं तुम्हारे खून से अपने बाल धोऊंगी और इन्हें तब तक नहीं बांधूंगी जब तक मेरा कहा सच नहीं हो जाता। एक दिन एक झोपड़ी का चिराग तुम्हारे इस महल को आग लगा देगा और उस आग में तुम्हारा अहंकार जलकर राख हो जाएगा। बृजराज सिंह, ये मेरा श्राप है, ये मेरा श्राप है, ये मेरा श्राप है।